EvoFox Katana X2 10 keys less mechanical keyboard और Kilnova 3370 IC। थोड़ा ऑडियो और विजुअल क्वालिटी में सेक्रीफाइस है, प्लीज़ एडजस्ट कर लेना। मैं रियलाइज़ करा स्टार्टिंग थोड़ी सी ख़राब है तो उसका मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ, वो शायद ऑडियो हट जाए आई गेस। तो यहाँ से तुम लोग देख लो, आगे बेटर हो जाएगा कंपैरेटिवली। वाला कीबोर्ड है तो क्लिकी स्विचेस लिख दिया है, यहाँ से बढ़ के बोल रहा था, पता है मेरे को यार। लास्ट कीबोर्ड भी इसके जैसा ही था, वो वाइट वेरिएंट था इसका, ये ब्लैक वाला है, बट कुछ चीज़ें इसमें अलग भी हैं तो इसके लिए अलग से रिव्यू बनाया है मैंने। और साथ में Kilnova 33701 है या 701C है आई गेस, प्रो एच लाइट वायर्ड RGB माउस। ये भी काफ़ी बढ़िया है, तो इसकी भी रिव्यू वीडियो साथ में ही है, इसके साथ जॉइंट है। तो देखते हैं, आगे अनबॉक्स करते हैं इसको। लास्ट वाले कीबोर्ड में एस्केप बटन में थोड़ी सी दिक्कत आ गई थी तो उसको रिप्लेस करना पड़ा। 3 to 7 डेज़ का रिप्लेसमेंट रहता है उनका। अगर आपके भी कीबोर्ड में कुछ प्रॉब्लम है तो देख लेना यार, रिप्लेस कर लेना बेटर रहता है, बाद में फिर रिग्रेट ना हो। यहाँ पे इसके ब्लू स्विचेस हैं रिप्लेसेबल, की प्लकर है, स्टिकर्स, और ये वाली उसकी मैनुअल, और ये वारंटी। और बाकी सब तो सेम ही है। उसमें वाइट कलर का प्लगर था, इसमें ब्लैक कलर का है। इसकी मैं टाइपिंग बताता हूँ आप लोगों को, एक सेकेंड। अकॉर्डिंग टू मी कीबोर्ड में टाइपिंग साउंड काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है, क्योंकि ब्लू स्विचेस और रेड स्विचेस में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। ऑल्दो वो वाले कह रहे हैं कि रेड स्विचेस साइलेंट हैं, बट ये वाले क्लिकी हैं। बट आप सुन के देखो खुद ही। सेम मतलब RGB के मोड्स भी हैं इसमें, ब्रीदिंग इफेक्ट जैसा, ये जो कि आप प्रेस करो उसके पीछे ग्लो होती है लाइट। लाइटिंग बढ़िया है इसकी। ये इसको प्रेस करोगे तो म्यूट हो जाएगा, एंड अगेन इसको प्रेस करोगे तो अनम्यूट हो जाएगा। बाकी इसको डीजे जैसे घुमाते रहो, काफ़ी अलग ही फील आता है इसका। तो और भी हैं लाइटिंग मोड, काफ़ी ज़्यादा ही हैं, मतलब अच्छे से किसी को RGB वाला चाहिए हो तो एब्सोल्युटली जा सकता है इसके लिए। रो वाइज सेम है इसमें भी। अगर आप फंक्शन और ये लोअर एरो दबाओगे, इसमें ब्राइटनेस कम का भी है तो ये कम कर देगा, ये कम हो गई। वो 3 बार ब्लिंक होते हैं अगर मैक्सिमम लोअर लिमिट या मैक्सिमम अपर लिमिट पे पहुंच जाता है तो। सेम इसके साथ भी है, बढ़ा दी एंड मैक्स हो गई तो वो ऐसा हो गया। ये भागने वाले बटन इसलिए दिए हैं क्योंकि अगर आपको स्पीड बढ़ानी हो किसी भी इफ़ेक्ट की तो फंक्शन एंड इसको कर सकते हैं क्लिक साथ में, और स्लो करनी हो तो वही है सेम। काफ़ी सारे RGB मोड्स हैं, काफ़ी ज़्यादा ही सेटिस्फैक्शन मिलता है यार इसमें। और इसकी जो क्लिकी साउंड है मेरे को पर्सनली काफ़ी पसंद आई, मतलब गेम खेलते हुए भी अच्छा लगता है। बट टीममेट्स को भी आवाज़ चली जाती है यार टाइपिंग की कभी कभी। और ये कीबोर्ड का बैक साइड है, यहाँ पे कुछ रबर प्रोवाइड कर दिया ताकि थोड़ा स्टेबल रहे। ऑलरेडी मेरा तो मैट है। और यहाँ पे 2 लेवल मिल जाते हैं, एक छोटा वाला एक बड़ा वाला एलिवेशन के लिए। अच्छा है, स्टेबल है, मतलब बिना मैट के भी हिल तो नहीं रहा था, ऑल्दो काफ़ी सही लगा। एक चीज़ मैं बताना भूल गया था सॉरी। ऑल्दो कॉमन है बट ये काफ़ी लोगों को सोचना होता है कि यार कीबोर्ड पैक तो आता है ना अच्छे से हिलता डुलता तो नहीं है ना। जगह काफ़ी कम है बॉक्स में तो कीबोर्ड भी आ जाएगा एंड वो इसमें पैक भी होता है तो कुछ डैमेज तो नहीं होता। अब आ जाते हैं Kilnova पे।
भाई बहुत ही प्यारा माउस है। एक्चुअली मेरा जो पुराना माउस था वो 145 ग्राम्स का था और ये 65 ग्राम्स का है, तो काफ़ी ज़्यादा चेंज है। ये रही इसकी पैकिंग एंड इसके अंदर जो है कुछ ज़्यादा ही ख़तरनाक है, मैं अभी बताता हूँ। सो ये बॉक्स एक्चुअली उससे स्लाइड हो जाता है और अंदर कुछ किताबें तो है ही, मैनुअल जो है उसका बताता हूँ, एक सेकेंड। ये इसकी एक्स्ट्रा बॉडी प्रोवाइड की है, अगर इसमें कुछ दिक्कत आ जाए आपको तो आप चेंज कर सकते हो उसको। एंड लाइक माउस के बैक साइड पे भी अगर आपको ये चेंज करना हो तो वो भी दिया है। एंड साथ ही साथ ये भी दिया है अगर आपको एक ऐसी रबर ग्रिप चाहिए माउस के ऊपर एक्स्ट्रा से, लाइक ग्रिप करने के लिए, बिकॉज ये प्लेन सा है थोड़ा। मैं निकाल के बताता हूँ। ये रहा, एक्चुअली अभी ये अलग है, मैंने पीछे से पकड़ के रखा है तो, बट वो फिक्स हो जाएगा, नो वरीज। बाप रे, मैं सिंगल में ही पूरी वीडियो निपटाने वाला हूँ, कोई एडिटिंग या वो सब चीज़ें मत एक्सपेक्ट करना अभी के लिए मुझसे। ये इसका सॉफ्टवेयर है माउस का, अनफॉर्चुनेटली कीबोर्ड के साथ अवेलेबल नहीं है कीबोर्ड का सॉफ्टवेयर, एंड है ही नहीं, लाइक कंपनी ने दिया ही नहीं। बेसिक कंट्रोल्स अगर आप लोगों को चेंज करने हो, मिडिल बटन, इसमें कुछ भी आपको फंक्शन डालना हो, बेसिक फंक्शन राइट लेफ्ट मिडिल बटन, और शॉर्टकट्स डालने हो अगर कोई, जैसे कंट्रोल शिफ्ट अल्ट, किसी में भी कस्टमाइज़ कर सकते हो। सारे माउस के बटन्स अवेलेबल हैं इसमें। फॉरवर्ड वाला भी है, बैकवर्ड वाला भी है, जो माउस के साइड में होता है। DPI चेंज कर सकते हो, कलर्स भी उसमें आप चेंज कर सकते हो, आपको जैसा लगे, फुल कस्टमाइजेबल है। पोलिंग रेट आई गेस इसका 250 हर्ट्ज़ पर रहता है, बट अच्छा है, अगर आप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके 1000 हर्ट्ज़ पर कर लो, गेमिंग में हेल्प करता है। मैंने इसका कुछ तो डिबाउंस टाइम भी बदल दिया था, आई डोंट नो कि क्या होता है अभी, बट मैंने पढ़ के ही बदला था। और लाइट अगर चेंज करनी हो, वेव की रिएक्शन, ये जो करता है। ये यो था, ये ट्रेलिंग कर लेते हैं एक बार। बाप रे, कितना शेकी कैमरा है। तो ये सब है। मैंने कौन सा रखा था, शायद तक वेव था। इसकी इंटेंसिटी और पल्सेशन, ऑल्दो एक दो में ही है पल्सेशन, बिकॉज वो वेव है ऑफ कोर्स, तो उसमें पल्सेशन होगा ही सही, कैसी बात है। प्रोफाइल वोफाइल बना सकते हो कि इस कलर में, ये फिर डायरेक्ट चूज़ ही कर लेना कि एक्स्ट्रा बनानी हो तो यहाँ से बन जाएगी। अगर सॉफ्टवेयर नहीं मिले, इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, मुझे नहीं पता ही क्या है। तो जो सॉफ्टवेयर अगर ना मिले तो मुझे बता देना, कमेंट कर देना, मैं डायरेक्ट लिंक दे दूँगा या उस पर भी एक वीडियो बना दूँगा, नो वरीज़। माउस का रिव्यू, माउस काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा ही अच्छा है। 65 ग्राम्स 140 से, मतलब पत्थर से एक रियल माउस पे आना काफ़ी अच्छा था। तो ये दोनों चीज़ों का रिव्यू हो गया। किसी में भी कुछ क्वेश्चंस हो, यहाँ पे विंडोज़ लॉक की मिल जाती है, स्क्रीनशॉट के लिए है, बाकी मल्टीमीडिया कीज़ जो हैं ऊपर वो तो हैं ही सही, सब चेंज कर सकते हो यार। लाइट नहीं, ये फंक्शन और ये वाला बटन है, भूलना मत। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट कर देना, मैं पूरे टाइम हूँ। और लास्ट वीडियो ने, अपन बात कर रहे हैं वैसे वैसे इसने 450 व्यूज़ क्रॉस कर लिए होंगे, तो काफ़ी बढ़िया रही लास्ट व्यू। थैंक यू यार। और सब्सक्राइब कर देना यार, यहाँ तक आए हो तो एक बार लाइक भी कर देना। बाय बाय। ये भी देख लो थोड़ी देर।